नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। और आज मैं अपने वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ खांसी का घरेलू उपचार। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सर्दियाँ चल रही है, सर्दियों में अक्सर हमें खांसी हो जाती है। कई बार हम ठंडा कुछ खा लेते हैं, संतरा खा लिया या हमने ठंडा पानी पी लिया, तो इस वजह से हमें खांसी हो जाती है और हम इस पर ध्यान नहीं देते कि मौसम ठंडा है तो अपने आप ठीक हो जाएगा। तो पर मैं यहाँ पर आपसे बताना चाहूँगी कि खांसी को ध्यान ना देने पर ये गंभीर बीमारी का रूप ले लेती है, तो हमें खांसी का तुरंत इलाज करना चाहिए। पर आज मैं आपको बताऊंगी अपने किचन में ही पाए जाने वाले कुछ ऐसी चीज़ें जिनका इस्तेमाल करने से आपको खांसी के लिए डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वीडियो को पूरे देखिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो दोस्तों, हमारा सबसे पहला उपाय है खांसी से बचने का ये कि हमें गर्म और तरल पदार्थ का सेवन करना चाहिए। और अगला उपाय है कि हमें गरारे करने हैं, पानी में नमक डालकर इस पानी का गरारा करें, इससे गले का इन्फेक्शन ठीक होता है। गर्म और तरल पदार्थ के सेवन करने से हमारे गले की सिकाई होती है और हमारे गले को काफ़ी आराम मिलता है। लहसुन में एंटीबायोटिक और एंटीवायरल गुण होता है। लहसुन की 1 से 2 कली को सुबह पानी के साथ चबाकर खा जाएं, इससे आपको काफ़ी फायदा होगा। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो गले की सूजन और खराश को ठीक करता है और हमारी खांसी को भी पूरी तरीके से ठीक करता है। हमारा अगला उपाय है भाप लेना। तो हमें गर्म पानी में कुछ बूंदे यूकेलिप्टिक तेल की डालनी है और हमें इससे लेना है भाप। ये काफ़ी असरदार होता है। अब अगला उपाय है हल्दी। जी हाँ, हमें हल्दी को दूध में डालकर पीना चाहिए। हल्दी वाला दूध पीने से हमारी खांसी पूरी तरह ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, हमारा अगला उपाय है काली मिर्च, तुलसी का पत्ता, लौंग आदि कुदरती जड़ी बूटियों से बनी हर्बल टी पिए, काफ़ी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, हमारा अगला उपाय है अदरक। अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाया जाता है जो खांसी को ठीक करने में बहुत ही लाभकारी होता है। तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आपसे दोबारा मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, बाय बाय एंड थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो फ्रेंड्स।